नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे हेल्थ चैनल हिंदी मेडिकल में। आज फिर एक हेल्पफुल वीडियो के साथ मैं सौरभ ठाकुर उपस्थित हूँ। आज हम बात करेंगे खांसी के सिरप के बारे में। कौन सी खांसी की सिरप किस काम आती है, क्योंकि बहुत से लोगों को मालूम ही नहीं रहता है कि सूखी खांसी में कौन सा सिरप दे, बलगम वाली खांसी में कौन सा सिरप दे, हाफने या अस्थमा वाली खांसी में कौन सा सिरप दे। उन्हें मालूम ही नहीं रहता है। वो जाते हैं नॉर्मल, उनको कोई खांसी के सिरप का नाम याद रहता है, वही लेके आ जाते हैं। उन्हें तो मालूम तो नहीं रहता ये किस काम में आता है, सूखी कफ या अस्थमा किस में काम आता है। वो इस्तेमाल करते हैं, उन्हें आराम नहीं मिलता है। लास्ट में उन्हें जाके डॉक्टर के पास दिखाना पड़ता है और डॉक्टर सही सिरप लेता है। तो आज हम इस वीडियो में बात करेंगे, हम कैसे जानें कि कौन सी खांसी की सिरप किस काम आएगी, सूखी में कौन सा इस्तेमाल करें, बलगम में कौन सा इस्तेमाल करें, अस्थमा वाले में कौन सा इस्तेमाल करें, कैसे हम जानें। क्योंकि नॉर्मल कोई भी आप सिरप लेंगे, हमेशा हर सिरप अलग अलग प्रकार का, तो कोई एक प्रकार का नहीं होता, सबका रोल अलग होता है। तो सबसे जानना ये जरूरी है कि किस काम में कौन सी खांसी की सिरप आएगी। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले वीडियो के नीचे सब्सक्राइब का बटन दिया गया है, उस पर क्लिक कर चैनल को सब्सक्राइब करें। दोस्तों, यह जानने के लिए कौन सी खांसी की सिरप किस काम आती है, उसके लिए आपके सामने मैं 3 सिरप एक ही ब्रांड का रखा हूँ। गिल्टस प्लेन, गिल्टस बीएम, गिल्टस एलएस, तीनों काफ़ी फेमस सिरप है। यह एसटीपी फार्मा कंपनी द्वारा बनाया जाता है। यह बाजार में गिल्टस नाम से काफ़ी फेमस है। किसी भी मेडिकल शॉप पर आज आप जाएंगे, गिल्टस नाम मांगेंगे तो कहीं भी मिल जाए, क्योंकि एक ब्रांड दवा और काफ़ी बेस्ट रिजल्ट आता है, इसलिए हर कोई इसे रखता है। ये तीनों सिरप इतना तेज़ी से काम करता है कि तीनों का रिजल्ट इतना बेस्ट आता है। अब बात करें कौन सी सिरप किस काम आती है, तो इसमें गिल्टस प्लेन सिरप है, वो काफ वाली खांसी में काफ़ी लाभदायक साबित होगा। अगर आपको खांसने पर बलगम जैसा आता है, बार बार खांसते बलगम आता है, तो आप गिल्टस प्लेन सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं। काफ़ी बेस्ट इसका रिजल्ट आता है अगर आपको बलगम खांसी में आती है। तो अब आपको सूखी खांसी है, मान लीजिए सूखी, आप कितना भी खांसते हैं, बलगम नहीं आता है, सिर्फ खांसते रहते हैं, तो आप गिल्टस बीएम सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं। काफ़ी बेस्ट इसका रिजल्ट आता है। कहीं भी सूखी खांसी का बात करेंगे तो आपको गिल्टस बीएम ही दिया जाएगा। गिल्टस बीएम सूखी खांसी के लिए काफ़ी बेस्ट है। अब अगर गिल्टस एलएस सिरप की बात करें तो यह जब आप खांसते हैं और साथ में हाफने में भी लगते हैं, या खांसी के साथ साथ हाफने लगते हैं, ये ज़्यादातर अस्थमा वाले मरीजों में देखा जाता है। उनको खांसी होती है और उसके साथ हाफी भी ज़्यादा बढ़ जाती है, तो इस तरह की खांसी में आपको गिल्टस एलएस सिरप काफ़ी ज़्यादा बेहतर रहता है और काफ़ी बेस्ट काम करता है। या तो हम हाफने वाले खांसी में गिल्टस एलएस का इस्तेमाल करेंगे तो काफ़ी बेस्ट रहेगा। अगर इन तीनों को छोड़ के, जैसे आप अस्थमा वाले खांसी में गिल्टस एलएस इतना बेस्ट काम करता है कि अगर आप गिल्टस एलएस छोड़ के दूसरा कोई सिरप देंगे तो आपको काम नहीं करता है। तो ये तीनों खांसी के सिरप में अगर आपको सूखी खांसी है तो गिल्टस बीएम का इस्तेमाल करें, कफ वाली खांसी है तो गिल्टस प्लेन का इस्तेमाल करें, और हाफने वाली खांसी है तो गिल्टस एलएस का इस्तेमाल करें। अब इसके अलावा अगर आप दूसरे कंपोजिशन का इस्तेमाल करते हैं, अगर आपको कफ वाली खांसी है और आप बीएम वाला कंपोजिशन इस्तेमाल करते हैं तो आपको नहीं फ़ायदा होगा। अगर सूखी खांसी है और बलगम वाला गिल्टस प्लेन इस्तेमाल करेंगे तो नहीं फ़ायदा। और आप एक ले गए, आप उससे आराम मिल गया और फिर सोच रहे कि वही पी ले, उसी से आराम हो जाएगा, तो आपके नहीं आराम होगा। आपके खांसी पर निर्भर रहता है कि आपको किस प्रकार का खांसी हुआ है, बलगम वाला है कि सूखा वाला है, कैसा हुआ है, तभी वो आराम मिलेगा, नहीं तो नहीं मिलेगा। यही लोग गलती कर देते हैं, एक सिरप से जिससे आराम मिल गया लोग उसी को लेकर इस्तेमाल करने लगते हैं, जबकि हमेशा उस एक सिरप से आपको आराम नहीं मिल सकता है। तो ये तो होगा गिल्टस सिरप के बारे में। अगर हम दूसरी कंपनी के लेते हैं तो कैसे जानेंगे कि कौन सी सिरप किस काम आती है। इसके लिए सबसे महत्वपूर्ण है इन सिरपों को साल्ट जानना। कोई भी दवा किस काम आती है जानने के लिए हमें आपको साल्ट पे याद रखना होगा। साल्ट पर मैं एक वीडियो बनाया, आप देख सकते हैं, डिस्क्रिप्शन पर लिंक दे दूंगा कि कैसे साल्ट जाना जाता है। हर दवा के ऊपर साल्ट नेम लिखा रहता है। उसी तरह जैसे देखिए, गिल्टस प्लेन सिरप में आपको डेक्सामेथासोन, क्लोरोफेनमाइन, ग्लूसफेन क्लोराइड पाया जाता है, तो गिल्टस बीएम में टर्बुलाइन सल्फेट ब्रोमहेक्सिन हाइड्रोक्लोराइड पाया जाता है। वैसे गिल्टस एलएस में लिवोसाल्बुटामॉल सल्फेट एम्ब्रोक्सोल हाइड्रोक्लोरिक ग्लूसफेन पाया जाता है। तीनों में अलग अलग साल्ट पाए जाते हैं। तीनों में देखिए एक समान साल्ट नहीं है और तीनों का नाम में भी चेंज कर दिया जाता है, प्लेन हो जाता है, एक में बीएम लगा दिया जाता है, एलएस लगा दिया जाता है, और तीनों के साल्ट भी अलग अलग हो जाते हैं। तो आपका भी मत सोचिए कि तीनों एक ही चीज़ में काम आते हैं, अलग अलग काम में आते हैं। और आप दूसरी भी कंपनी का कोई भी सिरप लेते हैं तो उसके ऊपर साल्ट हमेशा देख लीजिएगा। अगर आपको कफ वाली खांसी चाहिए तो आप डेक्सामेथासोन क्लोराइड ग्लूसफेन टाइप का लीजिएगा। अगर बीएम वाला चाहिए तो आप टर्बुलाइन सल्फेट ब्रोमहेक्साइन में कोई भी लेंगे, वो सूखी खांसी में ही आएगा। टर्बुलाइन जिसमें साल्ट होगा, जिस सिरप में टर्बुलाइन साल्ट पाया जाएगा, वो सूखी खांसी में ही काम आएगा। वैसे ही अगर हाफने वाली खांसी हो या अस्थमा वाली खांसी हो तो आपको लिवोसाल्बुटामॉल साल्ट ही लेना है। लिवोसाल्बुटामॉल अगर रहेगा उसमें तो सोचिए कि वो हाफी में भी काम आएगा। तो इन सब चीज़ों पे आप ध्यान देंगे तो हमेशा आप सही सिरप ले सकते हैं। नहीं तो नॉर्मल आप एक सिरप का नाम जानते हैं तो उसी बार बार इस्तेमाल करते हैं और हमेशा उससे आराम नहीं मिल पाएगा। तो ये हमेशा जानना है कि कौन सा साल्ट किस काम में आता है। साल्ट पे ध्यान रहेगा तो कहीं भी आप कोई भी दवा ले सकते हैं। साल्ट अगर आपको मालूम हो तो कोई भी दवा आप आसानी से खरीद सकते हैं, जान सकते हैं कि कौन सी दवा किस काम में आती है। वैसे खांसी सिरप में इन सब चीज़ों को आप ध्यान देख लीजिएगा। गिल्टस प्लेन में कौन सा साल्ट है, बीएम में कौन सा साल्ट है, एलएस में कौन सा, तीनों में अलग अलग साल्ट है और उस प्रकार से यूज करिएगा। आपको सूखी खांसी है तो आप प्लेन मत यूज करिएगा, कफ वाली खांसी है तो बीएम मत यूज करिएगा। और ये सब जान गए तो आप आसानी से खांसी का सिरप ले सकते हैं और आपको काफ़ी जल्दी आराम मिल जाएगा। होता है क्या है कि लोग गलत इस्तेमाल करते हैं और जल्दी आराम ही नहीं मिलता है, 3-4 दिन 5 दिन तक इस्तेमाल करते रह जाते हैं, आराम ही नहीं मिलता। लास्ट में मालूम चलता है डॉक्टर से दिखाते तो
सिरप चेंज करता है, दूसरा सिरप देता है, तब जाके आराम मिलता है। तो इन सब चीज़ों का आप ध्यान दीजिएगा। आप कभी भी बेस्ट सिरप ले सकते हैं। और आपको अगर आप एकदम सही जैसे कफ वाली एकदम सही प्लेन ले लिए तो आपको 3-4 दिन के अंदर ही आराम मिल जाता है, काफ़ी ज़्यादा आराम मिल जाता है। तो इन सब चीज़ों का ध्यान दीजिए, आपको काफ़ी ज़्यादा फायदा मिलेगा। हाँ, कोई भी दवा लेने से पहले आप डॉक्टर की सलाह जरूर ले लें, ज़्यादा बेटर रहता है। तो चलिए दोस्तों, आज के वीडियो में सिर्फ इतना ही। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में कुछ नया लेकर।